झमझम थोड़ा पानी दो तो। बहुत लोग हंस रहे हैं। हंसने वाली इमोजी देख रहे हैं। ऐसा कौन हिचकी है जो खांसी हो गया? बताइए। ये हिचकी ना लोगों की डिमांड वाली हिचकी है, इसलिए खांसी हो गया। पानी पानी पानी, हिचकी हिचकी हिचकी, पानी पानी पानी। व्हाट्सएप इमोजी नको भेजो। ये जो बगल में जो इमोजी है लाइव वाली, वो वाली भेज दीजिए। हिचकी यू। पानी पियो जल्दी से। पानी क्या पिए, हम तो डिमांड पूरी करते करते लग रहा है गला ही बैठ जाएगा मेरा। इतना मेरा बाल झड़ता है। सही में ओरिजिनल हिचकी भले ये थी, लेकिन खांसी ओरिजिनल थी। ऐसे आता है क्या? नहीं तो किसी दिन हिचकी में हिचकी यू। नहीं, हिचकी हमको अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि जब वो आती थी ना, अभी तो नहीं आती क्योंकि अभी वो उसका भाव बट्टा बढ़ गया है इसलिए। लेकिन जब वो आती थी जल्दी जाता नहीं था हिचकी। क्या इसको लेके नीचे उठाओ। जो नीचे उतर। लग रहा है वो आ ही जाएगी हिचकी ओरिजिनल। रजनी खूब हंसे थे, हमें पता है। अब पूरी लाइफ क्या हिचकी